हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सितंबर फैब बैग का अनबॉक्सिंग वीडियो। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइज, ये है सितंबर मंथ का फैब बैग और बात करूँ इसके कलर की तो इसका कलर मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। इसका कलर काफ़ी अच्छा है, पर्पल वाइट एंड ब्लैक के कॉम्बिनेशन में है ये कलर। ये थोड़ा सा यहाँ से आप देख सकते हैं ये इस तरह के मटेरियल में है, थोड़ा सा शाइनी और ये ऐसा मटेरियल है और ऊपर से ये कलर्ड है। तो इसका बैग मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया सितंबर मंथ का जो फैब बैग है। और ये गाइज नॉर्मल बैग से थोड़ा सा बड़ा भी है ये, और इसका जो मटेरियल है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ऐसे लो क्वालिटी का मटेरियल बिल्कुल भी नहीं है। फैब बैग के बैग्स वैसे अच्छे ही होते हैं ऑलवेज। फ्रेंड्स, आप में से जिन लोगों को नहीं पता है कि फैब बैग एक्चुअली होता क्या है, ये एक मंथली सब्सक्रिप्शन बॉक्स है जो आता है 1 मंथ, 3 मंथ, 6 मंथ और 12 मंथ के एडिशन में। इसमें गाइस हमें मिलते हैं कुछ सैंपल साइज और कुछ फुल साइज प्रोडक्ट्स मेकअप और स्किन केयर से रिलेटेड। फ्रेंड्स, इस बैग में हमें मिलता है एक मेकअप प्रोडक्ट जिसका शेड सेलेक्ट करने के लिए फैब बैग की तरफ से हमें मेल रिसीव होती है। उसमें से हमें अपना शेड सेलेक्ट करके उन्हें रिप्लाई करना होता है। लेकिन अगर आप करते हैं 1 मंथ का सब्सक्रिप्शन बॉक्स अगर आप परचेज करते हैं तो आपको उसमें ऐसा कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा। वो फिर आपको रैंडमली फैब बैग की तरफ से मेकअप जो प्रोडक्ट है वो रिसीव होगा। लेकिन 1 मंथ से ज़्यादा में अगर आप करते हैं इसको परचेज तो आपको ऑप्शन मिलेगा, कोई भी जो आप मेकअप प्रोडक्ट होगा उस मंथ का वो उसका आप शेड सेलेक्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। सबसे पहले मिल जाते हैं हमें ये 2 कार्ड। एक है ये कॉन्टेस्ट कार्ड है ये, और सेकंड है ये डिटेल कार्ड है जिसपे सारे प्रोडक्ट्स की डिटेल यहाँ पे मेंशन की गई है। और इस मंथ का जो थीम है वो है सेंसेशनल 6 सितंबर। ये है एक एनिवर्सरी स्पेशल फैब बैग है गाइस ये इस मंथ का। सो गाइस, सबसे पहला जो प्रोडक्ट है वो है ये टीनी टाइनी सी लिपस्टिक है। ये शुगर की तरफ से है, ये मिनी साइज लिपस्टिक है गाइस। ये अभी न्यूली लॉन्च्ड है शुगर की तरफ से। ये है इट्स ए पाउट टाइम विविड लिपस्टिक मिनी और मेरा जो शेड है वो है 08 ब्राउन टन एबे। एंड गाइज, ये जो लिपस्टिक है ये काफ़ी ज़्यादा टीनी टाइनी सी आप देख सकते हैं। ये मेरी फिंगर से भी इतनी ज़्यादा छोटी है और ये काफ़ी ज़्यादा क्यूट है और इसकी पैकेजिंग गाइज काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। फ्रेंड्स, ये है अभी शुगर की तरफ से न्यूली लॉन्च लिपस्टिक है। इसमें जो एक्चुअल साइज में जो आते थे लिपस्टिक उसका जो शायद प्राइस है वो आई थिंक 599 रुपीज़ है, अराउंड 600 रुपीज़ उसका प्राइस है। सो ये शुगर ने अभी न्यूली लॉन्च किए हैं और इसका जो प्राइस है गाइज वो है 270 रुपीज़ और इसमें हमें मिलता है 1.7 ग्राम्स ऑफ प्रोडक्ट। इनर पैकेजिंग इसकी ऐसी है, ये मैट ब्लैक बुलेट में है। जो इसकी एक्चुअल लिपस्टिक आती है जो फुल साइज जो होती है 599 रुपीज़ जिसका एक्चुअली प्राइस है, ये सेम एज उसकी जैसी ही पैकेजिंग है। पैकेजिंग काफ़ी ज़्यादा क्यूट है गाइज, इसकी पैकेजिंग बहुत ज़्यादा अच्छी है और ये एकदम अच्छे से बंद होती है, कोई इसमें ऐसे खुल जाने का डर नहीं है। गाइज, मेरा जो शेड है वो है ये आप देख सकते हैं, ये एक ब्राउन न्यूड शेड है। ये सभी स्किन टोन को सूट करेगा अच्छे से और डेली वेयर के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा कलर है। सो गाइज, इसका स्वॉच मैं आपको दिखा देती हूँ इसका कलर एक्चुअली कैसा है। गाइज, ये देखिए, ये है इसका कलर। और गाइज, इसका जो टेक्सचर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, क्रीमी मैट टेक्सचर है। और ये लिपस्टिक का जो टेक्सचर है मुझे ऑलरेडी काफ़ी पसंद है। मेरे पास इसका जो बड़े साइज़ में इसकी जो लिपस्टिक आती है वो मेरे पास है, वो मैं यूज़ करती हूँ डेली वेयर में। आई थिंक मेरा जो शेड है उसमें वो है ट्वाइलाइट रोज़ और वो काफ़ी प्रिटी न्यूड पिंक की शेड है, वो सभी स्किन टोन को सूट करता है वो वाला शेड भी। सो ये शेड मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। एंड सेकंड जो प्रोडक्ट है वो भी है शुगर की तरफ से और ये है ऑल सेट टू गो ट्रांसलूसेंट पाउडर है ये। और गाइज, ये है एक फुल साइज प्रोडक्ट। इसका जो प्राइस है वो है 599 रुपीज़ और 599 रुपीज़ में हमें मिलता है इसमें 7 ग्राम्स ऑफ प्रोडक्ट। और बात करूँ इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट की तो वो है मई 2018 और हम इसे यूज़ कर सकते हैं अक्टूबर 2020 तक। पैकेजिंग इसकी इस तरह से है, ब्लैक एंड ग्रीन कलर में है इसकी पैकेजिंग और जो ग्राफिक बने हुए होते हैं शुगर की जो पैकेजिंग पे सेम एज वैसे ही इस पर भी है। आप ये देख सकते हैं, ये कुछ इस तरह का कंटेनर है। यहाँ से ये ट्रांसपेरेंट है और ये जो ट्रांसलूसेंट पाउडर है ये वाइट कलर में है, ऊपर से ये ब्लैक कलर में है। ये यहाँ लिखा है शुगर। और गाइज, इसको हम ओपन करते हैं तो यहाँ पे एक मिरर दिया है जो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा गंदा हो रखा है ये मिरर इस ट्रांसलूसेंट पाउडर से। इसके साथ में हमें मिलता है ये स्पंज की क्वालिटी ठीक है, बहुत ज़्यादा अच्छी भी नहीं है ना ही बहुत ज़्यादा बेकार है, एवरेज है इसकी क्वालिटी, ठीक है, अच्छा खासा ये काम कर लेगा अगर इस तरह से हम इसे यूज़ करेंगे तो। फ्रेंड्स, इसमें एक सेपरेटर के लिए यहाँ पे एक ट्रांसपेरेंट टेप यहाँ पे लगी हुई है ताकि पाउडर है वो बाहर ना निकले। लेकिन फिर भी ये आप देख सकते हैं ये मिरर काफ़ी ज़्यादा गंदा है क्योंकि ये पाउडर फिर भी बाहर निकला हुआ है। इसकी हेल्प से हम अपने कंसीलर को सेट कर सकते हैं, हम अपने फेस को बेक कर सकते हैं।
तो ये काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट है। नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है फ्रेंड्स वो है ये है द हर्बल ब्लेंड की तरफ से है ये फेस एंड बॉडी स्क्रब है गाइज, और ये है एक फुल साइज प्रोडक्ट और इसकी जो MRP है वो है 580 रुपीज़ और उसमें हमें मिलता है 40 ग्राम्स ऑफ प्रोडक्ट। बात करूँ इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट की तो वो है जून 2018 और हम इसे 12 मंथ तक यूज कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे इसके एक्टिव इंग्रेडिएंट्स सभी यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। एक्वा वॉलनट शेल पाउडर, लेवेंडर एसेंशियल ऑयल, शिया बटर, ग्लिसरीन एक्सेट्रा जैसे यहाँ पे प्रोडक्ट जो है सब मेंशन किए गए हैं और इसको किस तरह से यूज़ करना है वो भी यहाँ पे मेंशन किया गया है। सो ये एक लेवेंडर एसेंशियल ऑयल से बना हुआ स्क्रब है। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह का है और इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी ज़्यादा लिक्विडी है और यहाँ पर कोई सेपरेटर भी नहीं दिया है कि जिससे ये कैप गंदा ना हो, लेकिन आप देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा इसमें प्रोडक्ट लगा हुआ है। एंड गाइज इसका जो प्राइस है वो 580 रुपीज़ है और उसमें हमें मिलता है इतना सा प्रोडक्ट, जो कि मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा कम है अकॉर्डिंग टू प्राइस। 580 रुपीज़ में थोड़ा इसका जो क्वांटिटी है वो और ज़्यादा होनी चाहिए थी। एंड फ्रेंड्स इसमें बिल्कुल लाइट सी फ्रेग्रेंस है, फ्रेग्रेंस इसमें कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। फ्रेंड्स ये है फोर्थ प्रोडक्ट और ये है ओहोरिया की तरफ से है। ये रात रानी एंड मिंट फेशियल मिस्ट है। ये गाइज ये काफ़ी हाइड्रेट करेगा स्किन को, रिफ्रेश फील कराएगा और ये है एक सैम्पल साइज प्रोडक्ट जिसकी क्वांटिटी है 50 ml और इसका जो प्राइस है वो है 360 रुपीज़। बात करूँ इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट की तो वो है जून 2018 और हम इसे यूज़ कर सकते हैं मई 2019 तक। सो यहाँ पर मेंशन किया गया किस तरह से इसे यूज़ करना है। कैन बी यूज्ड थ्रू आउट द डे और एज टोनर आफ्टर क्लींजिंग, तो आप इसे एज ए टोनर भी यूज कर सकते हैं। साथ ही इसके इंग्रेडिएंट यहाँ मेंशन किए गए हैं। सो गाइज यहाँ पर ये आप देख सकते हैं इसमें एक स्प्रे दिया है, साथ में ये कैप है। फ्रेंड्स इसकी जो फ्रेग्रेंस है वो काफ़ी ज़्यादा रिफ्रेशिंग है और इसमें मिंट और कुछ फ्लावर्स जैसी स्मेल है, इसकी जो फ्रेग्रेंस है वैसी है। सो ये मिस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे क्योंकि ये आपको काफ़ी ज़्यादा रिफ्रेशिंग फील कराएगा। सो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल प्रोडक्ट है। फिफ्थ जो प्रोडक्ट है ये है बॉली ग्लो की तरफ से। ये एक फेस मास्क है और गाइस इसका जो प्राइस है वो है 195 रुपीज़ और बात करूँ उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट की तो वो है फरवरी 2018 और हम इसे यूज़ कर सकते हैं फरवरी 2020 तक। सो 2 ईयर्स तक हम इसे यूज़ कर सकते हैं। इसको किस तरह से यूज़ करना है उसकी सारी डायरेक्शन यहाँ पे मेंशन की गई है और साथ ही इसके इंग्रेडिएंट की जो लिस्ट है वो भी यहाँ पे मेंशन की गई है। एंड गाइज नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है वो ये है सेबामेड की तरफ से। ये है ओलिव एंड फेस बॉडी वॉश है गाइज। इसको हम फेस और बॉडी दोनों पे ही यूज कर सकते हैं। ये ओलिव से बना है, यहाँ पर मेंशन किया है फॉर सेंसिटिव एंड डेलिकेट स्किन। और गाइज इसके जो इंग्रेडिएंट्स एंड इसको किस तरह से यूज करना है वो यहाँ पे मेंशन किया गया है। और बात करूँ इसके प्राइस की तो वो है 67 रुपीज़ क्योंकि ये है एक सैम्पल साइज प्रोडक्ट और उसमें हमें मिलता है 20 ml ऑफ प्रोडक्ट। और इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है वो है नवंबर 2018 और हम इसे यूज़ कर सकते हैं नवंबर 2019 तक। तो हम इसे 1 ईयर तक यूज़ कर सकते हैं। सो पैकेजिंग इसकी ऐसी है, काफ़ी छोटी सी बॉटल है, आप ये देख सकते हैं, काफ़ी क्यूट पैकेजिंग है इसकी। वाइट कलर में है ये बॉटल एंड गाइस ये ट्रैवलिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो सकती है। फ्रेंड्स इसकी जो फ्रेग्रेंस है वो काफ़ी ज़्यादा लाइट है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्रेग्रेंस इसकी नहीं है। लास्ट प्रोडक्ट है ये एक एक्नेस की तरफ से। ये फेस वॉश का शैशे हमें मिला है। ये 7th प्रोडक्ट है बट ये यहाँ पे कार्ड में मेंशन नहीं है, लेकिन ये अलग से फैब बैग के अंदर दिया गया है। इसमें ये लास्ट प्रोडक्ट है, ये 7th प्रोडक्ट है गाइज। ये पहले भी मिला है फैब बैग में और ये फेस वॉश काफ़ी ज़्यादा अच्छा है एक्ने स्किन के लिए। ये स्पेशली बना है जिनकी भी एक्ने प्रोन वाली स्किन है। सो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मैंने यूज़ किया है ये पहले भी। सो गाइज ये थे सारे प्रोडक्ट जो मिले हैं सितंबर मंथ के फैब बैग में और इस मंथ का फैब बैग के लिए बिग थम्स अप है गाइज। काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्रोडक्ट्स हमें मिले हैं और टोटल 7 प्रोडक्ट्स इस मंथ हमें मिले हैं क्योंकि ये है एनिवर्सरी एडिशन फैब बैग। सो आप इस बैग को ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं क्योंकि इसमें हमें मिल रहे हैं 2 शुगर के प्रोडक्ट्स, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी डील है। सो आप ये चेकआउट ज़रूर कर सकते हैं। मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है फैब बैग सितंबर मंथ का। इसका बैग भी काफ़ी अच्छा है और जो प्रोडक्ट्स हमें इस मंथ रिसीव हुए हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। इसमें हमें मिले हैं 3 सैम्पल साइज प्रोडक्ट और 3 प्रोडक्ट्स हमें मिले हैं फुल साइज़, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी डील है। सो गाइज आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे इस वीडियो को कर दीजिए लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही प्रेस कर दीजिए सब्सक्राइब बटन के साथ वाला बेल आइकन, जिससे मेरे लेटेस्ट अपडेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे सबसे पहले। और आप
इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और साथ ही मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, और अपने सजेशंस मुझे ज़रूर देते रहिएगा। एंड गाइज साथ ही मुझे फॉलो करते रहिए मेरे ऑल सोशल मीडिया प्रोफाइल्स पे। सभी के लिंक्स और डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन की गई है मेरे सारे सोशल मीडिया प्रोफाइल्स की। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।